क्या आपने कभी सोचा है कोई अगर ज्वालामुखी एकदम नजदीक चला जाए तो उसके साथ क्या होगा? ऐसा ही किया एक यूट्यूबर ने। वीडियो देखने से पहले अगर आपने आज एक बार भी भगवान का नाम नहीं लिया है तो कमेंट में राधे राधे लिखिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए अब वीडियो को देखते हैं। और अभी भी मैं एक ज्वालामुखी के मुंह में खड़ा हूँ। पिछले साल ये 6 बार यहाँ पर इरप्शन हो चुका है, लावा बह चुका है। और ये नीचे जो जमीन देख रहे हो ना आप, इस जमीन का जो ये हाल किया है ये इस लावा ने किया है। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि वो कितना खतरनाक लावा होगा, कितनी ताकतवर लावा होगा कि उसने पत्थरों का भी ये हाल कर दिया है।